चैनल वाले हो भाई, कौन सी टीवी है? अब तुम सदका दो, सदका। हाँ, सदका दो अपना, तुम बच गया। अल्लाह ने बचाया। हाँ, तुम्हारे पति गिरा, वो अल्लाह का शुक्र है, तुम्हारे बच गया। तो देख रहा था ना, ये तुम्हारे को एकदम से आया वो। अल्लाह ने बचाया बस मेरे को। अभी हमारा नुकसान हो गया, मैंने बोला अरे जान से बढ़ के थोड़ी नुकसान। वो बात तो सही है ना यार, जान के बढ़ने। ये रक्षे वाले हैं, इनके रक्षे पे गिरा है ये, अल्लाह ने इनको बचा लिया।